आगे हम चितकुल नहीं जा पाए, चितकुल क्योंकि बीच में लैंडस्लाइडिंग हो गई और लैंडस्लाइडिंग की वजह से रास्ता हो गया बंद। भाई ये लैंडस्लाइडिंग थी जिसकी वजह से कल यहाँ क्रॉस नहीं कर पाए थे हम लोग। तो आज के लिए स्टे यहीं, तो थोड़ा कवर चाहिए था। काफ़ी मूसलाधार बारिश हो रही है अब भी, इवन राइट नाउ यू कैन हियर द साउंड ऑफ द रेन। तो अभी तो बाहर अगर टेंट लगाते तो चलो, टेंट की कोई दिक्कत नहीं थी, इट्स वाटर प्रूफ, बट खाने की काफ़ी प्रॉब्लम हो जाती थी, बाहर खुले में तो खाना नहीं बन सकता था। सो व्हाट वी डिड, हमने ये देखा ये मकान किसी का था, नया बन रहा था, nobody was here actually, तो हमने यहीं पे अपना ठैया डाल दिया आज के लिए। कैंपिंग यहीं पे एक रूम है ये छोटा सा, तो यहाँ पे हमने अपना कैंप लगा लिया है और सेटअप रेडी है और अपने बावर्ची लगे हुए हैं खाना बनाने के लिए। लुक एट दिस, चिकन सुखा है बनाएगा भाई ना भाई पानी डाल दे, वो करी बन जाएगी। ये हमारे बावर्ची नंबर 1 तोड़ दिए एक बार तोड़ उला ला भाई, काम कर लूँ मैं, काम दे दिया, लकड़ी तोड़नी पड़ेगी। भाई हमारा नंबर 1 रसोईया है। रोटी भी तैयार हो रही है सामने भाई, थोड़ा तवा की तरह इतना इतने तो आप बनाता है किस तरह बनाओगा? वो तो और के है नहीं तो ले बैठाऊंगा मन में मेरे ऊपर तो किस तरह होगी ये तो बता। अरे मेरे को इतनी दाब क्यों दे रहे हो भाई? कौन है गिरते भाई? गिरन की बात करो, दाब क्यों दे रहे हो? चिकन दिखा भाई किसा बन गया, देखिए यो मैंने बनाया था भाई, यो है मेरी कारीगरी। कसम का स्वाद नहीं डर रहे, तेरी कसम स्वाद आएगा। इतनी पीली तो नहीं होता आटी बोया देख के पैग है दादर रम रुका है तो कल पला भरा भूख मार रही है बार वो तो खत्म हो गया। रोटी है का दिपना ही भी है के पलोथन दे थोड़ा। अरे पलोथन कितने दूं मैं, तू नहीं ले भाई पलोथन कितने हाथ कर रहा हूं ये है भाई, ये इधर हाल कर रहा है थोड़ा देना कति। हां थोड़ा दे दे वो देख ना ना कदे मुट्ठी भर के दे, थोड़ा मुट्ठी भर के ले ले इसमें ताना बात है ना बात है। हां बात जब रोज बनाने ला रहता है। हां ये पोज में करे आगे ही न रोटी पोई वो मतलब बाद में, अरे बाद में है ब्याह है पाँच पोई है बात तो है के दिग्गी कितना है आलू यो वाला थोड़ा ज्यादा है, पकड़ दो थोड़ा। हाँ और तो तुम ये बना दिए बोलने किस तरह क्या हलवा कड़े के तू क्या सोचा था? आड़े बैठे बैठे रम भी हो रहे हैं, हलवा ने बना लग रहे थे। हलवा हाथ तो छोलेंगे और क्या छोलोगे? हलवा हाथ तो छोलेंगे और क्या छोलोगे? और आलू भी छोलना चाहिए कि बच्चे यार यो का जरूरी भाई, का जरूरी है हाँ अच्छा लगा ही ना बना अच्छा लगेगा। Hello people, camping in the wild. What I have here, millions of them. If you are a whiskey, try this. Amrut, single malt whiskey, made in India. One of the best.